यह कहानी है कौवे की। वह जंगल में बड़ा ही खुश और मस्ती में रहता, पर एक बार उसे जंगल में एक बहुत ही सुंदर पक्षी दिखाई दिया। वह तुरंत उस पक्षी के पास गया। उस पक्षी का रंग सफेद था। कौवे ने पक्षी से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? पक्षी ने कहा, हंस। कौवा बड़ा खुश हुआ और खुश होकर कहा, यार तुम तो बहुत सुंदर और तुम्हारा रंग भी सफेद है, तुम्हें तो जिंदगी जीने में मजा आता होगा। हंस ने कहा, नहीं, मुझसे ज्यादा भी कोई और सुंदर है। अब कौवा हैरान हो गया और बोला, वो कौन है जो तुमसे भी सुंदर है? तभी हंस ने कहा, तोता। अब कौवा वहां से तुरंत तोते के पास पहुंचा। कौवा उसका रंग रूप को देखकर हैरान हो गया। तोते के गले में लाल रंग और तोता हरे रंग का था। कौवे ने उससे कहा, यार तुम तो बड़े खुश रहते होगे, तुम इतने शानदार जो दिखते हो। तोता मायूस हुआ और कहा, नहीं, मुझसे भी शानदार और सुंदर तो मोर है। अब कौवा वहां से उड़कर मोर को ढूंढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा, लेकिन मोर उसे कहीं नहीं मिला। कुछ दिन बाद उसे पता चला कि मोर शहर के चिड़ियाघर में है। अब कौवा चिड़ियाघर पहुंचा और उसने मोर को देखा कि वह एक बड़े से पिंजरे में बंद है और बहुत से लोग उसके साथ फोटो खिंचवा रहे थे। यह देखकर कौवे को थोड़ी जलन हुई और कौवे ने मोर से कहा, यार तुम्हारी जिंदगी में तो मजे ही मजे हैं। मोर उदास हुआ और कहा, किस बात के मजे? मैं भले ही दिखने में शानदार और सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी जिंदगी इस बंद पिंजरे में ही गुजरने वाली है। कौवे को समझाते हुए मोर ने कहा, तुम तो बहुत किस्मत वाले हो, खुले आसमान में जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हो और अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से जी सकते हो। यह सुनकर कौवा अपने आप पर खुश हुआ और दो पंख फैलाए आकाश में उड़ने लगा। कहानी से मिलने वाली शिक्षा, जिंदगी में कभी भी अपनी तुलना किसी से मत करना, वरना एक दिन ऐसा जरूर होगा कि तुलना करके उसके जैसा तो नहीं कर पाओगे और फिर तुम्हारे पास भी वक्त नहीं होगा खुद कुट करने का। आप जैसे है वैसे ही शानदार है, बस अपने स्किल्स पर ध्यान दे, कुछ नया सीखने पर ध्यान दे, लेकिन अपनी तुलना किसी से मत करे। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं। अगर आप हमारे वीडियो को मिस करना नहीं चाहते तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। आपकी अपनी ध्रुव पहचान।